गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। मेरा ना नाक बंद है, मुझे सांस नहीं आ रहा है एक नाक से। इसमें से सांस आ रहा है, इसमें से नहीं आ रहा। तो मैंने सोचा जल नेति करते हैं, ट्राई करते हैं। जल नेति में एक थोड़ा हल्का सा गुनगुने पानी में मैंने सेंधा नमक डाला है और मुझे ये जल नेति एक नाक से पानी डाल के दूसरे में निकालना है। आई नो ये आपको बहुत ही वियर्ड और गंदा लगेगा, लेकिन ये काफ़ी ही अच्छा आयुर्वेदिक प्रोसेस है अपनी नॉस्ट्रिल को क्लियर करने का, ताकि जो एक्सेस म्यूकस है वो निकल जाए और आप थोड़ा क्लियरली सांस ले सको। मैंने रात को करी थी, मेरी सिचुएशन थोड़ी बेटर है, बट अभी देखते हैं कैसे करते हैं। अभी मैं इधर से करती हूँ। आपको अपना फेस थोड़ा सा टिल्ट करना है। ये नीति पॉट होता है, इसको अपने एक नाक में फिट करना है और वो थोड़ा सा मुंह खोलना है और ये पानी